अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मेरा बाटा तो मेरा तुसी चैनल में देखियो यूट्यूब चैनल पावर ऑफ इनो। असी अज गड्डी लोड करके जा रहे हैं कराची चो पिंडी। तो खैर पहले तो रात आई, पहले तो असी वो सेम रूट पर जाते पैसे तो हूँ सानू रात को ला छोड़ा मोटरवे तो अज असी जा रहे हैं नवे रोड तो पिंडी। अल्लाह खैर है कि साढ़े नाल रहना है, वीडियो पूरी वेखो तो इंशाअल्लाह ताला तुहानू मज़ा आसे। तो थोड़ा जिहा नाल होटल का नज़ारा ही वेख लियो भाई, जो हालात बने पैन गड्डी अस रोड तक खिला रही है। नाश्ता करना है बनावा गड्डी ने भी खा गड्डी काफी दे आंदे नहीं भाई हो गया। आप कहीं नहीं मोटर वगैरह के धक्के देते हैं लेट कितनी वजह कितना रहेगा मियाँ पे छल्ली धंधा गया है तो सब कोई लोड नहीं ये दोपहर की रोटी है छल्ली ने चार मांग रहा है।